नमस्कार ओडिया एजुकेशन पॉइंट चैनल रे आपण समस्त को स्वागत। आज आम पंचम श्रेणी इंग्लिश बहीर लेसन 2 राजू एंड दी रूस्टर विषयटी को पढ़ा। तेबे भिडियोटी को आरंभ करने पूर्व आम चैनल को सब्सक्राइब कर दिंतु। ता सहित पाखरे थिबा बेल बटन रे क्लिक करी ऑल ऑप्शन रे क्लिक करंतु, जहा फल रे नुआ नुआ वीडियो गुड़िकर नोटिफिकेशन सर्वप्रथमे पाई परिबे। तेबे चलंतु भिडियोटी को आरंभ करबा। तेबे पिला माने आज आम लेसन 2 राजू एंड दी रूस्टर रो सेशन 2 पढ़ा। तो आम यहाँ पूर्व वीडियो रे आम सेशन 1 पढ़ी सारछु एवं तार क्वेश्चन आंसर मध्य डिस्कशन कर सारछु। तो आज आम सेशन 2 आउ सेशन 3 पढ़ा। हो तेबे पिला माने देख सेशन 2 पढ़ा। तो तापरे कौन हैला देखिबा। देख सेकेंड राजूस फादर ट्राइड टू कैच किंग दी रूस्टर. He brought some grains of wheat and threw them on the ground. ताहले सेकेंड राजूस फादर ट्राइड टू कैच किंग दी रूस्टर. ताहले सेकेंड माने प्रथमे के चेष्टा करिथिले ना राजूर माँ चेष्टा करिथिले ना से राजा बा से रूस्टर को धरिबा पई। तापरे सेकेंड रे के आसिले बा द्वितीय रे आसिले राजूर बापा. तो राजूर बापा आसिकी सेई माने राजा गंजा को धरिबा पई चेष्टा कले. ही बॉट सम ग्रेन्स ऑफ व्हीट ही बॉट सम ग्रेन्स ऑफ व्हीट एंड थ्रू देम ऑन दी ग्राउंड. ताले से किछि गहम रो शस्य आनिले हैला. किछि गहम आनिले एवं ताकू कोन कले भुई रे थ्रू माने कोन फिंगी देले हैला. तो भुई रे फिंगी देले. ग्रेन्स माने कोन ग्रेन्स होछि शस्य हैला. व्हीट होछि गहम. ताले गहमर किछि दाना बा किछि शस्य आनिले एवं भुई रे फिंगी देले. तापरे देखो ही सेड किंग माय डियर किंग कम डाउन डियर एंड हैव सम ग्रेन्स ऑफ व्हीट. ताले से कहिले कौन कहिले. ही सेड से कहिले किंग माय डियर किंग राजा मो प्रिय राजा कम डाउन डियर तळको आस प्रिय एंड हैव सम ग्रेन्स ऑफ व्हीट एवं किछि गहम दाना खाओ हैला बा किछि गहम शस्य खाओ हैला कहिले. किंग डिड नॉट मूव एन इंच एंड सेड कक्कू डुडुलडू नो नो नो. ताहले सेई पूर्व भलिया ताहले से कोन कहिला किंग रूस्टर कोन कहिला ना किंग डिड नॉट मूव एन इंच एंड सेड. ताहले से राजा कोन कला ना इंचे मध्य ता जगारू हलिला नाही बा घुंचिला नाही एवं कहिला से कुक्कू डुडुलडू ना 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 ए भलिया से कहिला जे से तळको ओल्हेइबो नाही हैला. तापरे देखो थर्ड दी ग्रैंडफादर ट्राइड टू कैच दी रूस्टर. ताले सेकेंड रे आसिले राजूर बापा. तापरे ना थर्ड रे के आसिले राजूर ग्रैंडफादर राजूर जेजे बापा. ताले तार जेजे बापा आसिकी सेई गंजा को धरिबा पई चेष्टा कले. ही बॉट सम लोव्स ऑफ ब्रेड. ताले से किछि ब्रेड ब्रेड होछि पाउरुटी हैला. ताले लोव्स हैला टुकुडा हैला पाउरुटी खंड बा टुकुडा जो पाउरुटी खंड किछि आनिले हैला. एंड थ्रू देम ऑन दी ग्राउंड. ताले से गुडा को पाउरुटी टुकुडा आनिकी भुई रे फिंगी देले. ही सेड किंग माय डियर किंग कम डाउन डियर एंड हैव सम क्रम्स ऑफ राइस. तापरे देखो जेजे बापा कहिले कौन कहिले ना ही सेड किंग माय डियर किंग राजा मो प्रिय राजा कम डाउन डियर ताले तळको आस प्रिय एंड हैव सम क्रम्स ऑफ राइस एवं किछि से जो पारुटी रो टुकड़ा पकैथिले किछि खाओ बोली कहिले. हो तापरे देखो किंग डिड नॉट मूव एन इंच एंड सेड. ताहले राजा कौन कला ना इंचे मध्य घुंचिला नाही एवं कहिला कौन से पूर्व भलिया कुक्कू डुडुलडू नो नो नो. ताहले से पूर्व भलिया से भलिया कुक्कू डुडुलडू बसिकी गाइला गीत ना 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 से तार कहबार माने कौन ना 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 मु ओल्हेइबिनी बोली ना. हो तापरे देखो एटी तो सेशन 2 सरला. तापरे देखो एटी किछि प्रश्न देछि. प्रश्न गुडी करो आंसर करबा. एबे देखो
एक नंबर देख एक नंबर कौन कही हु ट्राइड टू कैच किंग नेक्स्ट ताहले राजा को धरिबा पाई तापरे किए चेष्टा करिथिले ताहले किए चेष्टा कले प्रथमे तो राजुर माँ करथिले सेशन 1 रे एबे तापरे किए कले राजुर बापा ताहले आमे कौन लिखिबा ना राजुस फादर ट्राइड टू कैच किंग नेक्स्ट ताहले तापरे राजुर बापा चेष्टा कले किंग को धरिबा पाई हो तापरे देखो 2 नंबर प्रश्न कौन देछि ना हाउ डिड ही ट्राई से किपरि चेष्टा करिथिले ना से किछि गहम शस्य भूमि ऊपर फेंगी देले एवं ताकू कौन काहाकू राजा को डाकिले किछि खाइबा पाई हो लिखि देबा ताले याकू आमे कौन लिखिबा देखो ही ब्रॉट सम व्हीट ग्रेन्स एंड थ्रू देम ऑन द ग्राउंड एंड कॉल्ड किंग टू टेक सम व्हीट ग्रेन्स ताहले कौन कले राजुर बापा किछि गहमर शस्य आनी भूई रे फिंगी देले एवं ताकू राजा को डाकिले कहिले किछि कौन गहम दाना नेबा पाई बा खाइबा पाई ना हो तापरे देखो 3 नंबर वाज ही एबल टू कैच द रूस्टर ताहले से गंजा धरिबारे सक्षम हेले कि एबल माने कौन सक्षम हेबा ताहले गंजा को धरिबारे से सक्षम हेले कि ताहले राजुर बापा सक्षम हेले ना हेनी कहला देखी ना से सक्षम हेले नाही ताहले हम कौन लिखिबा नो ही वाज नॉट एबल टू कैच द रूस्टर ताहले देखो मुझे लिखिदेली नो ही वाज नॉट एबल टू कैच द रूस्टर हो तापरे देखो 3 नंबर गला एबे 4 नंबर देखो हु ट्राइड नेक्स्ट टू कैच द रूस्टर ताहले तापरे किए चेष्टा कले गंजा को धरिबा पाई ताहले आमे कौन लिखिबा ना दी ग्रैंडफादर ट्राइड नेक्स्ट टू कैच द रूस्टर ताहले राजुर जेजे बापा तापरे गंजा धरिबा पाई चेष्टा करथिले तापरे देखो 5 नंबर प्रश्न वे आर दे एबल टू कैच ताहले से माने कौन गंजा बा से माने धरिबारे सक्षम होइथिले कि गंजा को धरिबारे सक्षम होइथिले कि ना से माने धरिबारे सक्षम होई नथिले ताहले आमे लिखि देबा नो दे वी आर नॉट एबल टू कैच तापरे देखो आमे ता परवर्ती पैराग्राफ टी पढ़िबा बा सेशन 3 रे थिबा पैराग्राफ टी को पढ़िबा तापरे देखिबा कोन हैला जे से माने गंजाटी को धरि पारिले ना नाही हो देखो फाइनली राजू केम विथ ए स्मॉल ओल्ड बास्केट फुल ऑफ कॉकरोचेस ताहले फाइनली होची शेषरे राजू केम विथ ए स्मॉल ओल्ड बास्केट फुल ऑफ कॉकरोचेस कौन कहलो देखि पिला माने कॉकरोचेस होची असरपा हैला ताहले राजू कौन कला ना राजू केम विथ ए स्मॉल ओल्ड बास्केट होची पुराना कौन सी पुराना डबा बा बास्केट हो हैला ताहले राजू गोटे पुराना बास्केट रे कौन भर्ती फुल ऑफ कॉकरोचेस हैला माने डबारे डबे कौन ए कॉकरोचेस नहीं की आसिला बा असरपा नहीं आसिला ही न्यू वेल दैट व्हाट रसगोलास आर टू मेन कॉकरोचेस आर टू हैंड्स ताहले ही न्यू वेल न्यू माने कौन जानिबा नो न्यू नहीं नो होची जानिबा न्यू ताहले से जानिथिला कौन राजू जानिथिला भल भाबरे वेल हैला ही न्यू वेल दैट ताले राजू भल भाबरे जानिथिला जे कौन ना व्हाट रसगोलास आर टू मेन माने मनीष को जेमती बा आम मान को जेमती रसगोला पसंद बा जेमती रसगोला खाइले हमको जेमती लागे हैला ताले कुकुड़ा मान को पाई असरपा मध्य सेया हैला कॉकरोचेस आर टू हैंड ताले माने मनीष हो कि बा आम मान को जेमती रसगोला खाइले जेमती स्वादिया लागे तो कुकुड़ा मान को सेई कॉकरोच गुड़ाक से भाया लगती है ही ऑल्सो न्यू वेल दैट किंग हैड बीन पैम्पर्ड ए लॉट बाय हिज मदर फादर एंड ग्रैंडफादर ताहले ही ऑल्सो न्यू वेल दैट ताहले से यह मध्य जानिथिला कौन जानिथिला
ताले से कौन जानी थिला ना ही ऑल्सो न्यू वेल दैट किंग हैड बीन पेम्पर्ड ए लॉट बाय हिज मदर फादर एंड ग्रैंडफादर। ताले से भल भाबरे जानी थिला जे ता माँ बापा एवं जेजे बापा ताकू बहुत गेल्हा करिथिले ना, ताकू केते गेल करिकी ताकू चाउଳ खाया पई देले, गहम खाया पई देले। ता जेजे बापा कौन ब्रेड आनिकी देले जे मो प्रिय राजा तुआ तोड़कुआ किछि शस्य ने बा किछि ब्रेड खा बोली ताकू केते गेला करिकी डाकिथिले ना, किंतु से काहारी कथा शुणी नथिला, से एई कथाटी को भल भाबरे जानिथिला। सो ही डिड नॉट कॉल हिम एट ऑल। तेणु से कौन कला से आउ आदौ डाकिला नाही हैला। तो से तापरे कौन कला से जानिथिला जे ताकू माँ बापा जेजेबापा समस्ते बहुत गेल्हा करिथिले, से भड़िया जमा कला नहीं, ताकू आउ जमा डाकिला नहीं हैला। तापरे देखो ही जस्ट शोड हिम दी बास्केट एंड ओपेन्ड इट। से खाली कौन कला शोड हिम, शो हैला देखैबा हैला, देखैला काहाकू ना से गंजाटी को हैला। ही जस्ट शोड हिम दी बास्केट, ताहले ताकू केवल से बास्केट टी को देखैला एवं ओपेन्ड इट एवं खोली देला हैला। ताहले से केवल ताकू असरपा झुड़ीटी देखाइला एवं खोली देला। किंग फ्रॉम द टॉप ऑफ द ट्री सो सम कॉकरोचेस क्राउलिंग आउट ऑफ द बास्केट। ताहले किंग फ्रॉम द टॉप ऑफ द ट्री, ताहले कौन हैला ना कौन से किंग देखिला माने से गछ उपरु थाईकी देखिला, कौन देखिला जे किछि कॉकरोचेस किछि असरपा भुई उपरे कौन क्राउलिंग करूचंती हैला। क्राउलिंग माने कौन, ताहले क्राउलिंग होची जो गुरुंडीबा हैला। तो राजा से गछ उपरु थाईकी देखिला जे बास्केट भितरु किछि असरपा कौन बाहरी की गुरुंडुछंती हैला, बा चली बुलुचंती एपट सेपट बेले से गछरु देखिला। तापरे ही कुड नॉट वेट एनी लॉन्गर, ही कुड नॉट वेट एनी लॉन्गर। से आउ कौन डेरी कलानी बा अपेक्षा कला नाही, माने बेसी समय अपेक्षा कला नाही। ही फ्ल्यू डाउन, वेट हैला अपेक्षा करिबा हैला, लॉन्गर होची बहुत समय धरी जो लॉन्गर। तापरे ही कुड नॉट वेट एनी लॉन्गर, ताले से बहुत समय धरी अपेक्षा कला नाही। ही फ्ल्यू डाउन द मैंगो ट्री इन नो टाइम एंड सेट नियर राजू। ही फ्ल्यू डाउन द मैंगो ट्री इन नो टाइम एंड सेट नियर राजू। ताहले से कौन कला ना से क्षणक मध्य से गछरु ओह्लाई आसिला एवं राजू पाखरे बसिला। ताले फ्ल्यू डाउन माने तळकू उड़ी आसिला हैला, माने आंब गछरु तळकू उड़ी आसिला बा क्षणक मध्य आंब गछरु तळकू उड़ी आसिला एवं आसिकी सेट नियर राजू, राजू पाखरे बसिला। तापर देखो एज ही ट्राइड टू स्वालो सम फ्रॉम द बास्केट राजू caught him easily and the rooster had little time to say cock-a-doodle-doo। ताले as he tried to swallow some from the basket, ताले से बास्केट रू जेमती माने किछि कॉकरोच खाइछि से हैला, गिळिछि स्वालो कौन गिळी पकेबा जोटा हैला। ताले से राजा कौन करिछि ना उड़ी आसी ता पाखरे राजू पाखरे बसिला, जेमती से बास्केट रू किछि कौन स्वालो होची गिड़ीबा हैला। तो जमती से बास्केट रू किछि से असरपा गिड़ीबा पई चेष्टा करिछि, तो कौन कला राजू कट हिम इजिली, ताले राजू ताकू धरी पकेला हैला, सहजरे धरी नेला। एंड द रूस्टर हैड लिटिल टाइम टू से, एवं गंजार आउ समय नथिला कहबाकू कौन कुकुडुडुलडू, से जो गछ ऊपर बसिकी जेमती गीत गाउथला कुकुडुडुलडू, आउ ता पाखरे आउ समय नथिला एही कुकुडुडुलडू कहबा पई। ताहले एठी हमर पिला माने बही पाठ सरला, तो गपटी बहुत मजा लगिला ना। हो तापरे देखो किछि प्रश्न रहिछि तुम मानक पई, तो एठी हमें एबे क्वेश्चन आंसर करिबा। देखो व्हाट डिड राजू ब्रिंग फॉर किंग, व्हाट डिड राजू ब्रिंग फॉर किंग, राजू राजा पाई कौन आनिला। ताले से कौन आनिथिला ना राजू राजा पाई गोटिए छोट पुरुणा
डबारे बा बास्केट रे कौन माने बास्केट रे पूर्ण असरपा आनीथिला फुल कॉकरोचेस ना हो ताले देखो आमे एबे लिखि देबा ताहले देखो एठी आमे लिखि नेबा कोन ना राजू ब्रॉट ए स्मॉल ओल्ड बास्केट फुल ऑफ कॉकरोचेस ताहले राजू कोन आनला राजा पई ना राजू राजा पई कोन गोटे बास्केट पूर्ण कॉकरोचेस आनीथिला तापरे देखो सेकंड क्वेश्चन हु पेम्पर्ड किंग ए लॉट हु पेम्पर्ड किंग ए लॉट ताले राजा को के सब गेला करथिले बा केउ माने पेम्पर्ड होचे कोन गेला करिबा हला ताले केउ माने सब गेला करथिले ना राजूर माँ बापा एवं जेजे बापा ताको गेला करथिले ताहले आमे कोन लिखिबा ना राजूस मदर फादर एंड ग्रैंडफादर पेम्पर्ड किंग ए लॉट तापरे देखो थर्ड क्वेश्चन व्हाई डिड किंग द रूस्टर कम डाउन ताले काहे की राजा गंजा तळकू आसिला ताले से काहे की आसिला ना राजा गछ ऊपर देखिला केते कसरपा झुडीरू माने घुसरी घुसरी बाहरुछंती क्राउलिंग करी बाहरुछंती ना तेणु से सेमानकू खाइबा पई तळकू आसिला ताहले आमे एहार आंसर कोन लिखिबा ना किंग द रूस्टर फ्रॉम द टॉप ऑफ द ट्री सो सम कॉकरोचेस क्राउलिंग आउट ऑफ द बास्केट सो ही केम डाउन टू ईट देम हो तापरे देखो 4 नंबर हु इज मोर क्लेवर द ग्रोन अप पर्सन्स और द यंग बॉय हु इज मोर क्लेवर के अधिक चतुर ताले वयस्क लोक माने ना युवा पिलाटी बा से जो यंग बॉय हैला ताले किए बेसी चतुर ताले अधिक चतुर किए ना से यंग बॉय हैला से युवा पिलाटी हैला ताहले अधिक चतुर किए ना द यंग बॉय इज मोर क्लेवर देन ग्रोन अप पर्सन्स ताले ग्रोन अप पर्सन पाखरु से यंग बॉय टी सबठारु अधिक चतुर तापरे देखो 5 नंबर whom do you like in this story whom do you like in this story give reasons ताले तुमे काहाकू ए गपरे पसंद करूचो कारण सह लेख कहिछि ना गिव रीजन्स रीजन्स होची कारण दर्शाओ ताले एई स्टोरी टी रे बाई गपटी रे तुमे काहाकू पसंद करूचो कारण सह लेख ताले तुमे काहाकू पसंद करछो मु तो राजू को पसंद करछि कोन पाई ना से भारी चतुर ना जोटा बड़ बड़ माने करि पालेनी से छोट पिलाटी करि देखैला ताहले कोन लिखिबा ना आई लाइक द यंग बॉय राजू बिकॉज ही इज वेरी क्लेवर ताहले मु एठी सेही काहाकू राजू को पसंद करूछि कोन पाई ना से भारी चतुर तापरे देखो सेशन 4 रे कोन देछि तापरे देखो सेशन 4 रो 2 नंबर कोन कहिछि देखो एठी कोन राइट द करेक्ट अल्टरनेटिव गिवन टू कंप्लीट द सेंटेंस ताले एठी हमें सेंटेंस को पूरा करिया पई ए भितरु हमें बाछि की लिखिबा ताले देखो प्रथम कोन देछि राजू लिव्ड विथ डैश ताले हिज फादर मदर ग्रैंड पेरेंट्स ऑल ऑफ देम ताले से का संगरे रहउथिला ना से ए समस्त को संगरे ता बापा मां एवं ग्रैंड पेरेंट्स संगरे ताले एठी कोन लिखिबा ऑल ऑफ देम ताले एटा ठीक हबो तापरे देखो 2 नंबर दे हैड डैश ताले 1 rooster dozen of hens many chicks a dozen of hens and roosters and many chicks ताले कोटा ठीक हबो ना ए डी ऑप्शन ठीक हबो ना एटा पूराटा ठीक हबो ताले ए डी ऑप्शन टा को एठी लिखि देबो तापर देखो 3 नंबर वन डे किंग डैश ताले दिछि चेस्ट काउज killed a hen fought with Raju killed many chicks ताले कोटा हबो ताले एटा ठीक हबो ना डीटा तापर देखो 4 नंबर रे कोन दैछि who was successful in catching king ताले कोन राजा को धरिबारे के सक्सेसफुल हेले ताले के सफल हैला राजू ना Raju was successful in catching king
तापर देख सेशन 5 रे कौन दीची हु गेव व्हाट मैच ए विथ बी देन राइट 4 sentences one is done for you as an example ताले देखो ए रे ताले के कौन देइथिले एठी गारो टाणी के जोड़ीबा ताले मदर मां कौन देइथिले राइस देइथिले ना तापर ग्रैंडफादर कौन देले ब्रेड देले तापर राजू कौन देला कॉकरोच तापर फादर कौन देले व्हीट तापर हमें ए भड़ा ए बी कॉलम को जो जोड़िले से अनुसार आम सेंटेंस गुड़ी को लिखा जमती मदर गेव राइस टू किंग से भाया ग्रैंडफादर गेव कौन ब्रेड टू किंग तापर से भाया राजू गेव कौन कॉकरोच बा कॉकरोचेस टू किंग ए भाया आम लिखा ताहले देखो ए भाया आम लिखिदेबा ना कौन ना ग्रैंडफादर गेव ब्रेड टू किंग राजू गेव कॉकरोच टू किंग फादर गेव व्हीट टू किंग ताले भलिया में लिखि नबा तापर देखो सेशन 8 को जिबा ताले सेशन 8 रे कोन देछि देखो लुक एट द पिक्चर्स दे आर नॉट ऑफ द सेम साइज डिफरेंट वर्ड्स आर यूज्ड टू डिस्क्राइब देम ताले देखो एठी कोन कहिछि देखो एटा 1 नंबर रूस्टर देखो स्मॉल 2 नंबर रूस्टर ता कोन बिग 3 नंबर रूस्टर बिगर 4 नंबर रूस्टर बिगेस्ट ताले रूस्टर 1 इज स्मॉल रूस्टर 1 इज स्मॉल ताले प्रथम रूस्टर टी छोटो तापर देखो रूस्टर 2 इज बिग ए सेकंड रूस्टर टी बड़ो तापर रूस्टर 3 इज बिगर तापर रूस्टर 3 टा को ना ता पाखरु टिके माने टिके बड़ो ना रूस्टर 4 इज द बिगेस्ट ऑफ ऑल ताले रूस्टर 4 ए 4 नंबर रूस्टर समस्त को पाखरु बड़ो नाउ सी द पिक्चर्स बिलो एंड राइट ताले चित्र गुडी को देखो एवं लेखो कहिछि ना ताले देखो टॉमी जैकी रॉकी मुट्टू ना ये होची टॉमी जैकी रॉकी मुट्टू ताले टॉमी इज ए स्मॉल डॉग एटा होची स्मॉल डॉग जैकी इज ए बिगर देन टॉमी जैकी इज बिगर देन टॉमी ताले जैकी कोन टॉमी पाखरु बड़ो ना ता पाखरु टिके बड़ो तापरे रॉकी इज बिगर देन जैकी रॉकी इज बिगर देन जैकी मुट्टू इज द कौन हम ये बिगेस्ट ऑफ ऑल ताले कौन हम माने बिगर ये ता पाखरु बड़ो जैकी टॉमी पाखरु बड़ो रॉकी जैकी पाखरु बड़ो मुट्टू ताले समस्त को पाखरु बड़ो ना बिगेस्ट ऑफ ऑल समस्त को पाखरु बड़ो ताले एठी कौन हम बिगेस्ट ताले आम ये लिखिदेले मुट्टू इज द बिगेस्ट ऑफ ऑल तो से भाया देखो ये कौन अच्छी देखो देयर आर 4 पिक्चर्स ऑफ कैट्स राइट ऑन देम इन दी स्पेसेस एज डन बिफोर ताहले ये देखो किछि कौन है कहा चित्र बिलाई मान चित्र देछि ना तापरे से पूर्व भाया ये जो ब्लैक देछि बा डैश गुड़ाक देछि ये से पूर्व भाया आम लिखा तेबे देखो ये मु प्रथम लिखिदेली मिनी इज ए स्मॉल कैट तो प्रथम बिलेटा कौन मिनी तापर टिनी भिनी गिनी ना ताले मिनी इज ए स्मॉल कैट तापर हम कौन लिखिबा ना टिनी इज बिगर देन मिनी ना सेकंड रे लिखिबा टिनी इज बिगर देन मिनी तो तापर देखो हम कौन लिखिलु ना टिनी इज बिगर देन मिनी ताले टिनी एटा देखो एटा टिनी बिगर देन मिनी ताले टिनी मिनी पाखरु बड़ो तापर कौन लिखिबा विनी इज बिगर देन टिनी हैला तो आम देख तापर लिखि देछु विनी इज बिगर देन टिनी तापर गिनी कौन गिनी इज द बिगेस्ट ऑफ ऑल हैला ताले गिनी ए समस्त को पाखरु बड़ो बिगेस्ट हैला द बिगेस्ट से होची समस्त को पाखरु बड़ो तो तापर देखो एठी सेशन 9 रे देछि फिल इन दी बॉक्सेस जेमती टॉल टॉलर टॉलेस्ट सेमती एटा वाइज रु वाइजर वाइजेस्ट होबो ताहले एटा हम लिखिदेले कौन वाइज वाइजर वाइजेस्ट तो से भाया एटा देखो स्मॉलेस्ट स्मॉल स्मॉलर स्मॉलेस्ट हम जमी फास्ट फास्टर फास्टेस्ट तापर देखो थिक थिकर थिकेस्ट सेमती एटा देखो कौन अच्छी हैप्पी हैप्पी रे कौन हैप्पी हैप्पियर हैप्पीएस्ट से भाया एटा शॉर्टर शॉर्ट शॉर्टर शॉर्टेस्ट ये भाया आम ब्लैंक गुड़ी को फिलअप कर देबा तेबे देखो ये भाया आम बॉक्स टी को फिलअप करदेले तो तुम्हें माने मध्य ये भाया लिखि नब आ मने रखिबो तापर देखो ये 6 नंबर कौन कहिछि मार्क द फॉलोइंग सेंटेंस व्हाट रसगुल्लास आर टू मेन
cockroaches are to hens ଯେମିତି କ'ଣ ମଣିଷମାନଙ୍କ ପାଇଁ ରସଗୋଲା ହେଲା ସେ ଭଳିଆ କୁକୁଡ଼ାମାନଙ୍କ ପାଇଁ cockroaches ହେଲା ତ now use the hints to write similar sentence one is done for you ତାହେଲେ ସେଇ ଭଳିଆ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଠି ତୁମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ହିଣ୍ଟ ଦେଇ ଦେଇଛି ହେଲା grass cow milk cat ତ କିଛି ହିଣ୍ଟ ଦେଇ ଦେଇଛି ତ ଗୋଟେ କରି ଦେଇଛି ଦେଖ grass cow ତାହେଲେ what grass is to the cow milk is to the cat से भलिया ताले एटा कोन गाय मान को पाई जेमती घास तो बिले पाई कोन से भलिया क्षीर ना तो गाय जेमती पसंद करे घास खाइबा पाई तो बिले कोन पसंद करे क्षीर पीबा पाई तो से भलिया बैलून चिल्ड्रन डॉल बेबीज ताले देखो एटा कोन हबो ना जेमती चिल्ड्रन मान को पाई बैलून से भलिया बेबीज मान को पाई डॉल हैला तो लिखि देबा ताले देखो एठी मु लिखि देली देखो व्हाट बैलून्स आर टू द चिल्ड्रन डॉल्स आर टू द बेबीज ताले छोटो पिला मान को पाई जेमती बैलून से भलिया बेबी मान को पाई डॉल्स कंढई खेलना ना तो छोटो छुआ माने जेमती बैलून पसंद करंती तो से भलिया छोटो पिला माने कोन पसंद करंती डॉल्स हैला तो तापर देखो एटा देछि कोन किटेन कैट पपी डॉग ताले कैट मान को पाई जेमती किटेन डॉग मान को पाई से भलिया पपी ताले बिले जेमती तारो कोन बिले छुआ को भल पाई तो कुकुर मध्ये तारो कुकुर छुआ को भल पाई ना तो याको हमें कोन लिखिबा ना व्हाट इज किटेन टू द कैट पपी इज टू द डॉग ताले देखो एठी मु लिखि देली व्हाट इज किटेन टू द कैट पपी इज टू द डॉग ताले बिले पाई जेमती तारो बिले छुआ से भलिया कुकुर मान को पाई से भलिया तारो कुकुर छुआ ना तापर देखो सेशन 10 एठी लिखबा पई कहिछि आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस व्हाट वाज द नेम ऑफ द रूस्टर ताले रूस्टर रो नाम कोन ताले रूस्टर रो नाम होछि किंग ताले मु एठी लिखि नेली देखो द नेम ऑफ द रूस्टर इज किंग व्हाई वाज इट कॉल्ड सो ताले देखो मु एठी आंसर लिखि देली इट वाज कॉल्ड सो बिकॉज़ इट हैड ए बिग रेड क्राउन ताले ताकू किंग कोन पई डाकुथिले ना तारो मुंडरे गोटे कोन नाली रंगर बडो मुकुट थिला तापरे देखो 3i हु फाइनली कॉट किंग ताले फाइनली के किंग को धरिला राजू धरिला तेबे देखो एठी मु लिखि नेली कोन राजू फाइनली कॉट किंग तापरे देखिबा कोन अछि तापरे देखो सेशन 11 रे देछि आफ्टर दैट डेज इंसिडेंट राजूस ग्रैंडमदर टोल्ड दिस टू वन ऑफ हर फ्रेंड्स रीड व्हाट शी सेड एंड फिल इन गैप्स इन द पैराग्राफ बिलो ताले ताले एई जो घटनाटी घटिबा परे एई इंसिडेंटटी घटिबा परे ताले तार जेजेमा ताकर गोटे सांगो को एई कथा गुडी को कहउछंती से कोन कहउछंती देखो डू यू नो माय डियर व्हाट हैपेंड दी अदर डे दिने माने कहउछंती जानिचो ता सांगो को कहउछि नै जानिचो दिने हमर माने घरे कोन सब हेइथिला आवर किंग दी रूस्टर वाज इन ए बैड मूड हमर राजा गंजा हैला दिने खराब मूड रे थिला तार मन भलो नथिला ही फ्लू अप टू दी मैंगो ट्री ताले से आंब गछरे चढ़ी जाइथिला एंड डिड नॉट कम डाउन एवं तोड़को आसु नथिला माय इन लॉ गेव हिम राइस ना माय डॉटर इन लॉ हैला माय एडी देखो माय डॉटर इन लॉ गेव हिम राइस मो बहु डॉटर इन लॉ कोन बहु हैला ताले तार जेजेमा कहउछंती का राजूर मा को ना ताले मो बहु ताकू राइस देला हैला ही डिड नॉट कम डाउन ताले से तोळको आसिलानी माय सन गेव हिम व्हीट ताले मो पो से किंग को कोन देला व्हीट गहम देला तो ही डिड नॉट कम ताले से आसिलानी ना ही डिड नॉट कम से तोळको आसिलानी बट व्हेन माय ग्रैंडसन जते बेले मो नाती ग्रैंडसन कोन नाती हैला ताले राजू जेजेमार कोन हेबे नाती हेबे ना ग्रैंडसन हेबे हैला तो जते बेले मो नाती राजू गेव हिम कॉकरोचेस से जते बेले कोन राजू ताकू आनी की कोन कॉकरोचेस देला असरप आनी की देला ही केम आउट ताले से आसी चली आसला ना राजू इज वेरी क्लेवर राजू बहुत चतुर ना राजू इज वेरी क्लेवर बॉय ताले राजू बहुत चतुर पिला ही वाज क्लेवरर देन हिज मदर फादर एंड ग्रैंडफादर ताले से तार बापा माँ एवं जेजे बापा ठारू मध्य चतुर ना आहुरी चतुर ताले तार जेजेमा ए कहानीटी को ताकर जणे सांग को कहउछंती
ହଉ ତାହେଲେ ପିଲାମାନେ ଆମର ଏଇଠି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆନ୍ସର୍ ସବୁ ସରିଲା। ତ ଆଶା କରୁଛି ଭିଡ଼ିଓଟି ତୁମମାନଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗିଥିବ। ଆଉ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଥାଏ ତେବେ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଲାଇକ୍ କରିବ, ସେୟାର କରିବ ଆଉ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବ। ରହୁଛି ନମସ୍କାର।